नवनिर्वाचित विधायक इंदुराज कंबोज जी हमारे साथ हैं। सर, जीते हैं, पहले तो उसकी शुभकामनाएं, लेकिन जिस तरह का रिजल्ट आया है उस पर क्या कहें? रिजल्ट बिल्कुल विपरीत आया है। किसी ने भी नहीं सोची थी। पूरा हरियाणा प्रदेश की 36 बिरादरी, अगर मैं सही कहूँ तो दीवार भी ये कह रही थी कांग्रेस की सरकार आ रही है, हुड्डा साहब मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। पूरे हरियाणा प्रदेश में एक ही आवाज थी। पता नहीं कौन सा षड्यंत्र ये रचा गया कि जो भी जब रिजल्ट आए तो बिल्कुल विपरीत है। कौन से षड्यंत्र? क्या ईवीएम का लग रहा है? ईवीएम का भी है और भी कई तरह की बातें हैं। एक बीजेपी का सबसे बड़ी बात जातिवाद की राजनीति ये करते हैं। बहुत सारे षड्यंत्र है। ईवीएम का भी जिक्र है। कई साथियों ने बताया भी, कईयों ने चुनाव आयोग को शिकायत भी दी लिखित में। उसके ऊपर चुनाव आयोग क्या फैसला लेता हो तो आगे पता चलेगा। सीटों को लेकर आप लोग सुप्रीम कोर्ट भी गए? बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट भी गए, चुनाव आयोग के पास भी गए और बड़ा धांधली हुई है। इस बात में कोई शक नहीं। आप भी पत्रकार साथी हो, आपने भी पता है आपके सारे जितने एग्जिट पोल थे वो सारे सरकार दिखा रहे थे। लेकिन जब 1.5-2 घंटे करीब चुनाव आयोग की जब वेबसाइट भी बंद रह जा तो इसका बड़ा षड्यंत्र क्या होगा? आयुक्त ने इसका जवाब दिया था। चुनाव आयोग भी तो नहीं कहा है। बड़ा दुर्भाग्य है देश का कि 5 जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उन्होंने भी एक टाइम ऐसा था कि उन्होंने भी एक धरना प्रदर्शन करने पर मजबूर हो गए थे। वो भी दिन था। लेकिन इस बात में कोई शक नहीं, दबाव की और फूट की राजनीति करते वो सबके सामने। बीजेपी कह रही है कि अंदर ही इनके बहुत मसले थे, यही कारण रहा, गुटबाजी थी और अपने नेताओं को नीचा दिखा दिया। सबसे बड़ी गुटबाजी कर गई है तो बीजेपी में। कहाँ गए रामविलास शर्मा जी? बताओ आप। वो कहते हमने मना लिए सारे। कहा वो, चलो वो तो सब कहेंगे, लेकिन सबसे बड़ी अगर गुटबाजी की है तो बीजेपी में। कांग्रेस पार्टी तो पूरी एक है, पूरा परिवार एक साथ लड़ा। आपने देखा इलेक्शन में मजबूती चल रहा है। लीडर ऑफ ऑपोजिशन आज चुना जाना। देखो, पर्यवेक्षक आएंगे तो क्या बात रखते हैं, क्या चुना जाएगा, क्या होगा, इस बात का भी कोई पता नहीं। आपका क्या मानना है? कौन? नहीं, मेरा तो नेता जो आप सब ने पता है, चौधरी भूपेंद्र हुड्डा जी है मेरे नेता तो। और मेरे नहीं 36 बिरादरी के नेता हरियाणा प्रदेश के। और सही और बात पूछो तो उत्तर भारत के किसान मजदूर का अगर कोई नेता है तो उसका नाम चौधरी भूपेंद्र हुड्डा जी। ये है सच्चाई। तो बिल्कुल चाहते हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा को नेता प्रतिपक्ष बनाया जाए, लेकिन ये मीटिंग में डिसाइड होगा। लेकिन हार के लिए जिम्मेदार बीजेपी है। नवनिर्वाचित विधायक इंदुराज कंबोज जी हमारे साथ हैं। सर, जीते हैं, पहले तो उसकी शुभकामनाएं, लेकिन जिस तरह का रिजल्ट आया है उस पर क्या कहें? रिजल्ट बिल्कुल विपरीत आया है। किसी ने भी नहीं सोची थी। पूरा हरियाणा प्रदेश की 36 बिरादरी, अगर मैं सही कहूँ तो दीवार भी ये कह रही थी कांग्रेस की सरकार आ रही है, हुड्डा साहब मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। पूरे हरियाणा प्रदेश में एक ही आवाज थी। पता नहीं कौन सा षड्यंत्र ये रचा गया कि जो भी जब रिजल्ट आए तो बिल्कुल विपरीत है। कौन से षड्यंत्र? क्या ईवीएम का लग रहा है? ईवीएम का भी है और भी कई तरह की बातें हैं। एक बीजेपी का सबसे बड़ी बात जातिवाद की राजनीति ये करते हैं। बहुत सारे षड्यंत्र है। ईवीएम का भी जिक्र है। कई साथियों ने बताया भी, कईयों ने चुनाव आयोग को शिकायत भी दी लिखित में। उसके ऊपर चुनाव आयोग क्या फैसला लेता हो तो आगे पता चलेगा। सीटों को लेकर आप लोग सुप्रीम कोर्ट भी गए? बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट भी गए, चुनाव आयोग के पास भी गए और बड़ा धांधली हुई है। इस बात में कोई शक नहीं। आप भी पत्रकार साथी हो, आपने भी पता है आपके सारे जितने एग्जिट पोल थे वो सारे सरकार दिखा रहे थे। लेकिन जब 1.5-2 घंटे करीब चुनाव आयोग की जब वेबसाइट भी बंद रह जा तो इसका बड़ा षड्यंत्र क्या होगा? आयुक्त ने इसका जवाब दिया था। चुनाव आयोग भी तो नहीं कहा है। बड़ा दुर्भाग्य है देश का कि 5 जस्टिस जो सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उन्होंने भी एक टाइम ऐसा था कि उन्होंने भी एक धरना प्रदर्शन करने पर मजबूर हो गए थे। वो भी दिन था। लेकिन इस बात में कोई शक नहीं, दबाव की और फूट की राजनीति करते वो सबके सामने। बीजेपी कह रही है कि अंदर ही इनके बहुत मसले थे, यही कारण रहा, गुटबाजी थी और अपने नेताओं को नीचा दिखा दिया। सबसे बड़ी गुटबाजी कर गई है तो बीजेपी में। कहाँ गए रामविलास शर्मा जी? बताओ आप। वो कहते हमने मना लिए सारे। कहा वो, चलो वो तो सब कहेंगे, लेकिन सबसे बड़ी अगर गुटबाजी की है तो बीजेपी में। कांग्रेस पार्टी तो पूरी एक है, पूरा परिवार एक साथ लड़ा। आपने देखा इलेक्शन में मजबूती चल रहा है। लीडर ऑफ ऑपोजिशन आज चुना जाना। देखो, पर्यवेक्षक आएंगे तो क्या बात रखते हैं, क्या चुना जाएगा, क्या होगा, इस बात का भी कोई पता नहीं। आपका
मन है कौन? नहीं, मेरा तो नेता जो आप सब ने पता है, चौधरी भूपेंद्र हुड्डा जी है मेरे नेता तो। और मेरे छत्तीस बिरादरी के नेता हरियाणा प्रदेश के। और सही और बात पूछो तो उत्तर भारत के किसान मजदूर का अगर कोई नेता है तो उसका नाम चौधरी भूपेंद्र हुड्डा जी, ये है सच्चाई। तो बिल्कुल चाहते हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा को नेता प्रतिपक्ष बनाया जाए, लेकिन ये मीटिंग में डिसाइड होगा। लेकिन हार के लिए जिम्मेदार बीजेपी है।